वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ग्लोबल एडवर्टाइजर फॉर इनोवेटिव आउटडोर सॉल्यूशन। ग्लोबल एज अ कंपनी, इट हैज नेवर कॉम्प्रोमाइज्ड ऑन इट्स सर्विस क्वालिटी एंड कमिटमेंट। It's a good thing that the film is made on the scale that it's made, because I don't think you can capture the sort of indigenous feel of the space without the sort of team that knows the place really well. The characters seem incredibly real, and they fit the feel of the film really well. The locations look really great. It seems quite violent, quite rough. So I think the flavor of it comes across really well. I'm unfamiliar with the premise, but I do think it looks very promising. Talking about your professional career, right? Yeah. Working in a project, or what are you looking for in project in the future? Professional career, ma'am. I'm currently working on an Amazon show for Nikhil Advani, and that's still in production, and there's a huge amount of secrecy around it, so I'm not allowed to say much more. ये उस तरीके की फिल्म बहुत दिनों बाद शायद देखने में आएगी, जो रंग प्रकाश झा का थिएटर पे था, जो एक फील, जो एक रॉक किस्म की क्वालिटी में फिल्म बनाते थे, उस तरीके का रंग ट्रेलर देख के लगा है। बाकी फिल्म देखने के बाद शायद और मजा आएगा, वी विल एंजॉय। और इसके बाद मेरी फिल्म आ रही है डायरेक्टर दहली बस निर्भया रेप केस पे, वो भी देखिए आपको। Okay. Idani Bhattacharya is like family to me, and I know to support him. Okay. And I'm very very excited about this film, this project in particular, because इस फिल्म के बारे में मैं बहुत वक्त से सुन रही हूँ। इंद्रनील जो है वो ऑलमोस्ट मतलब मेरे फादर जैसे हैं, यू कुड से। सो आई एम वेरी क्लोज टू हिम एंड हिज फैमिली, एंड ही हैज बीन टेलिंग मी अबाउट द फिल्म फॉर सच अ लॉन्ग टाइम। एंड जिस तरह का इन्वेस्टमेंट लगता है इस फिल्म में एक एक्टर की तरफ से, वो कहानियाँ सुन के आई हैव बीन वेरी इंटरेस्टेड इन द काइंड ऑफ मूवी दैट इज बीइंग मेड। और आज यहाँ पे ट्रेलर देख के I didn't know what to expect, but my mind was sincerely, genuinely blown. अगर आपने मेरा चेहरा देखा होता while watching the trailer, मेरा मुंह actually थोड़ा सा खुला रह गया, because it just watching all of his stories come alive like that in a 40-second clip blew my mind today, and I'm so overwhelmed and happy and excited about this project. So being an actress, you know, different kind of films are being made, or different subjects. So what kind of roles you are going to play if you're given a challenging kind of role? Every actor is always excited about playing new roles. Every actor is excited about portraying a new story, a new character. लेकिन जो ऐसी फिल्में होती हैं जो actually एक real life पे बनती है, एक ऐसी कहानी होती है, characters होते हैं जिनसे हम कभी कभी मिले नहीं हैं. These are not things that are relatable to us in our lives and our environment. ऐसी कहानियाँ जब बनती हैं, क्योंकि इतनी सारी जिंदगियाँ इन कहानियों से अफेक्ट होती है जो हम रियलाइज भी नहीं करते. तो जब ऐसी कहानियाँ दिखाई जाती हैं स्क्रीन पे, दिस इज़ अ वेरी एक्साइटिंग अपॉर्चुनिटी फॉर एवरी मेकर, फॉर एवरी एक्टर. तो टू बी इन्वॉल्व इन प्रोजेक्ट लाइक दिस आई थिंक इज एक्सट्रीमली एक्साइटिंग फॉर एवरी वन. एंड डू यू फील लाइक ऑडियंस हैव ग्रोन मैच्योर इन वॉचिंग द काइंड ऑफ कंटेंट दे वांट टू, एंड यू नो
the taste have changed since the last decade, etc. I definitely think so. I definitely think that the audience is also evolving in the content that they're consuming. I think aajkal itni sari variety ki filmein ban rahi hain aur accept ki ja rahi hain. You know, I had a film. I was a part of this film called Tumbin. That was Anubhav Sinha's directorial film. And mujhe aisa lagta tha ki Tumbin, for example, agar is waqt release hui hoti, it would have done phenomenally well. But hamari audiences tab itni ready nahi thi because we were still in coming out of the 90s. We were still watching, you know, Govinda, larger than life performances. So, wo jo subtleties hain, I think aaj audiences understand kar rahi hain, accept kar rahi hain, and I'm so happy that these films are being put on the menu and people are ordering them. It's a very exciting time for Indian cinema as such because there's a variety out there and people are excited. It's amazing. And lastly, what's going on professional front? Are you looking for any project right now working on it? I'm actually working on a new web series and it's again very content driven. मैं बहुत excited हूँ script को लेके और ये बहुत कम होता है because you know you can get excited about opportunities but जब आप script को लेके excited होते हैं that's a different kind of excitement for that job. So I'm very very excited that we're going to start filming in about 10 days. मैं दिलीप हूँ प्रोड्यूसर दिलीप लोग जब ट्रेलर देख के निकल रहे थे लोग शुक्रिया बजा रहे थे और बहुत शोर शराबा हो रहा था अंदर आप कितने एक्साइटेड हैं किस प्रकार का रिस्पांस मिल रहा है लोग जब बाहर निकल रहे हैं आपको मिल रहे हैं क्या कुछ कहना चाहेंगे आप बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है सब लोग बहुत तारीफ कर रहे हैं और सबको जो एक प्योरनेस जो इनोसेंसी है जो ईमानदारी है इस कैरेक्टर को करने के लिए मैंने दिल से किया है मैंने कहीं कोई चीटिंग नहीं की है कोई बनावटीपन नहीं जो प्योरनेस है आपको मेरी परफॉर्मेंस में इस फिल्म में आपको देखने को मैं अग्री करता हूँ जो दिलीप कह रहे हैं और रही बात पूरे फिल्म में आप सारे परफॉर्मेंसेस देखिए सारे परफॉर्मेंसेस जेन्युइन है बिकॉज हमारे डायरेक्टर साहब कहीं पर इंटरव्यू दे रहे हैं रितम श्रीवास्तव रितम ने इसको इतना रियल जोन में रखा है मुझे याद है कि जब मैं भी सेट पर पहला दिन पहुँचा मेरा सबसे पहला सवाल था कि इसको करना कैसे कैरेक्टर को इज इट सर जो आपका दिल बोलता है लेकिन व्हाट एवर यू डू डू इट रियल मैंने कहा ये कैरेक्टर बहुत ही अगर इस आदमी के टक्कर में अगर किसी को आना है तो ये बंदा ज़्यादा बोलेगा नहीं वो करेगा तो वो मेरे लिए डिफिकल्ट था मेरे लिए चैलेंजिंग था और बाकी जो शूट के माहौल मतलब वो एक अनोखा एक्सपीरियंस था हमारे लिए स्पेशली मेरे लिए क्योंकि दिलीप के लिए तो फिर भी वो वहाँ से हैं यूपी साइड से हैं मैं बबैया हूँ मतलब पला बड़ा यही हूँ तो मेरे लिए बहुत डिफरेंट था एंड आई लव्ड इट आई एंजॉयड इट बहुत अच्छा बहुत पॉजिटिव बहुत अच्छा रिस्पॉन्स बहुत पॉजिटिव जैसा आप देखा अशोक जी ने कहा एक बार देखना शुरू किया उठे नहीं उठे नहीं ये खासियत है इसमें हमारे रतन जी हैं आपकी कलाकार हैं ट्रेलर देखा ट्रेलर से तो ये बहुत ही अच्छी फिल्म लग रही है प्रकाश जटी जैसी फिल्में होती है अपहरण में उस प्रकार की फिल्म लगी और फिल्म बहुत अच्छी लग रही है चलेगी सर पिक्चर तो मैं ऑल इंडिया रिलीज कर रहा हूँ 500-700 थिएटर और आई होप पिक्चर अच्छी जाएगी गुड कंटेंट आजकल कंटेंट नहीं चलता है इस पिक्चर में कंटेंट और क्वालिटी दोनों ही है बाकी और कुछ नहीं चलता है अब बिल्कुल भाई प्लानिंग कर रहे हैं आप बताइए सर यही महीने में रिलीज की प्लानिंग है निर्भया के अपराधियों को 22 तारीख की सजा हो गई है फांसी की उसी दिन रिलीज करेंगे उसके आसपास रिलीज करने का प्लानिंग है वाह